सुधा शादी का सदमा सहन ना कर पाई और सुधा की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। जिस चंचल मुस्कान से ये हवाएं कभी खिल उठती थीं, अब वो चेहरा धीरे धीरे मुरझा रहा था। चंदर बस दूर खड़ा देख रहा था, कुछ कर नहीं पा रहा था, और यही उसका सबसे बड़ा अपराध बन गया। सुधा ने खाना पीना छोड़ दिया था। उसकी आंखों में कोई उद्देश्य नहीं बचा था, जैसे जीवन में अब कोई चाहत नहीं थी, सिर्फ एक इंतजार चंदर का। चंदर एक दिन उसे लेने स्टेशन गया था। वो सुधा जो सब कुछ भूल चुकी थी, चुपचाप उसके साथ चल दी, लेकिन इस चुप्पी में बहुत कुछ दफन था। वो बीते हुए पलों की चीखें थीं। और फिर एक दिन सुधा को गंभीर बुखार हो गया। डॉक्टर ने कहा अब ज्यादा दिन नहीं है। चंदर के लिए जैसे सब थम गया। सुधा ने धीरे से आंखें खोली। उसकी सांसें डगमगा रही थीं, और फिर उसने वो शब्द कहे जो चंदर के जीवन की सबसे बड़ी चुभन बन गए। मैं झुक नहीं सकती। विनती, यहां आ। चंदर के पैर छू, और अपने माथे में नहीं, पगली मेरे माथे में लगा दे। वो क्षण जब चंदर रो भी नहीं पाया, उसने बस सुधा की आंखों में देखा और सब कुछ टूटता चला गया। सुधा की सांसें धीरे धीरे थमती गईं। एक प्रेम कहानी बिना किसी इंतजार के, बस एक दर्द के साथ हमेशा के लिए मौन हो गई। चंदर ने सुधा की अस्थियां गंगा में प्रवाहित की, जैसे वो अपनी आत्मा को बहा रहा हो। उसने किसी से कुछ नहीं कहा, बस चुपचाप चला गया, क्योंकि अब कहने को कुछ बचा ही नहीं था। गुनाहों का देवता की ये प्रेम कहानी ना तो मिलन की थी, ना ही बिछड़ने की। ये उस प्रेम की कहानी थी जो हर सीमा को पार कर गया, जिसने अपने ही भीतर जीकर सब कुछ सह लिया और फिर भी कभी किसी से कुछ नहीं कहा। चंदर और सुधा, दो आत्माएं जो कभी एक नहीं हो सकी, लेकिन शायद किसी दूसरे जन्म में, वहां जहां समाज नहीं सिर्फ प्रेम होता है, वो जरूर एक होंगी। चंद्र को याद आया सुधा की हंसी, उसका मासूम गुस्सा, उसकी वो आंखें जो हर सवाल का जवाब थी। आज उसके पास सब कुछ है सिवाय सुधा के। उसने ना मांगा था प्यार, न शादी, सिर्फ सुधा का साथ, लेकिन किस्मत ने वही छीन लिया। और अब हर शाम जब चंदर अकेला बैठता है, उसकी आंखें एक ही सवाल करती हैं, क्या प्यार सिर्फ पाने का नाम है, या फिर प्यार वो होता है जो पूरी जिंदगी किसी की यादों में जिया जाए। सुधा चली गई, लेकिन चंदर के अंदर अब भी वही लड़की जिंदा है जिसे वो कभी दिल से जुदा कर ही नहीं पाया। कभी कभी इश्क मुकम्मल नहीं होता, बस अमर हो जाता है।